क्या आप जानते हैं कि इस धरती पर एक ऐसी जगह भी है जहां खून जैसी लाल नदी बहती है? इसे अंटार्कटिका में स्थित ब्लड फॉल्स कहा जाता है। पहली नजर में लगता है जैसे बर्फ के बीच से खून बह रहा हो, लेकिन इसका सच बेहद रोचक है। इस पानी में लोहा आयरन बहुत अधिक होता है, जो हवा के संपर्क में आते ही लाल हो जाता है। यह पानी लगभग 20 लाख साल पुरानी बर्फ के नीचे छिपी एक झील से आता है, जहां ना रोशनी है ना ऑक्सीजन, फिर भी वहां जीवित सूक्ष्मजीव मौजूद है। यही इसे दुनिया का सबसे रहस्यमयी स्थान बनाता है।